अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल उस्ताद शुजा कॉबट। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ये आपको शौक करवा रहे हैं। ये व्हाट्सएप के प्योर टैडी और तार वाले कबूतर मिक्स हुए हैं आपस में। इनको जड़ पुट का नाम दिया गया है सियालकोट में। माशाल्लाह से बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है इनकी। अब देखें ना, तार वाली और जब टैडी मिक्स किए, कलर टैडी वाला आ गया, आँख तार वालों वाली आ गई। अब कई दोस्त इसको कहेंगे ये बांक है या फिरोजपुरी मिक्स है, तो ये भाईजान टैडी और तार वाले मिक्स हुए हैं हमें व्हाट्सएप के। शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह।